हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल सुनील पेट्स पॉइंट। ये मेरा 2x2 का केज है। बहुत दिनों से खाली पड़ा हुआ था तो मुझे लगा उसमें एक सेपरेट पेयर डाल लूँ, तो मैं उसमें एक बजीज का पेयर छोड़ूंगा। तो उसके अंदर एक ब्रीडिंग बॉक्स भी लगाया, पीने के लिए पानी भी रखा, उनके लिए कुछ सीड्स भी रखी। इसमें मेल पाइड का और फीमेल रेड आई की है। तो फ्रेंड्स, इसके आगे कुछ प्रोग्रेस हुई तो मैं आपको ज़रूर शेयर करूँगा।